नमस्कार। क्या आपके घर में भी किसी को इन 3 मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है? जैसे कि कोई बात कर रहा हो तो एक बात को 2 बार से ज्यादा पूछना पड़ रहा है, या फिर टीवी का वॉल्यूम हाई करने के लिए बोल रहे हैं, और या फिर किसी पार्टी फंक्शन में गए हैं तो वहाँ पे उनको आपकी बात समझने में बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही है, तो डेफिनेटली उनको हियरिंग टेस्ट की रिक्वायरमेंट है। तो आप नीचे दिए हुए नंबरों के ऊपर संपर्क करें और अपनी अपॉइंटमेंट बुक करें, जिससे आपकी प्रॉब्लम का समाधान हम आपको ढूंढ के दे सकें। थैंक यू।